अच्छी रहोगी हमारे साथ रहोगी तो नहीं मुझे नहीं यहाँ पे आ रहे हैं, देखो जरा इतने उड़ उड़ के। नॉइज लैंडिंग। वाह वाह, कलर तो अच्छा है। माय बेस्ट। ओए एक ही घर पे बंदा उतार दिया। उतर गया, पहले ही बंदा उतर गया, पहले ही बंदा उतर गया। ओए ओए टांगे मारो। क्या है, बंदा गोलियां मार रहा है मुझे पागल सा। गन मिल गई बाबा जी। और गन भी कौन सी मिली? कहाँ MK12। बंदा? दो बंदे हैं। क्या क्या हुआ? मसला है मोहित? मार, मैं बंदा मार के आती हूँ, रुको। ओए मोहित सामने का बंदा है। और मोहित कैसे बैठे हुए हो चुप के पागल। ये लो कुछ। मेरे पास आ जाओ, कोई बोटा। मोहित तुम्हारे पास तो कुछ है ही नहीं, कुछ तो लूट ले लो। बाकी क्या? और रिवाइव देने और रिवाइव देने मुझे। मैं गन देता हूँ, मैं गन देता हूँ, रिवाइव देने आ। अच्छा मैं आ रही हूँ तुम्हें रिवाइव देने, मेरे पास गन नहीं है वैसे, फिर भी मैं आती हूँ तुम्हें रिवाइव देने का। चलो जी, सारे बोटे गन देने आ रहे हैं मुझे। ये लो पकड़ो गन। ये लो, इसमें एमओ ही नहीं है। रुक जा, दे देता हूँ। ये लो पकड़ो। अच्छा रुको, मैं तुम्हें पहले रिवाइव तो कर लूँ। हीलिंग है तुम्हारे पास? ओ वो मोइज ने वो कर दिया एक बंदा। कहाँ वो किया? मारो इसे। लूट तो दिखे इसके पास। ओए होए होए, गंदी सी लूट थी इस बेचारे के पास। इसने मुझे नॉक किया खोते ने। भाई इसने नॉक किया मुझे, मोहित बच के। ओए मुझे ये लो एक, मैंने तुम्हारा किल मैंने कंफर्म कर दिया। बोट था वैसे। ऊपर एक्सेल बंद है। Watch out! इधर। Watch out! अच्छा इसने मुझे मारा। यहाँ पे डीपी बढ़िया, किसको डीपी पसंद है? नहीं दे देती। इसमें बस हीलिंग नहीं है। नहीं नहीं, कुछ भी नहीं है मेरे पास। ये मेरे से ना ओए मार दिया मैंने। तू जा, लिंक करने दे, लिंक करने दे, लिंक करने दे। ये लोग ही बैंडी चाहिए सामने ऊपर से नहीं आया मेरे पास, मिल गई मिल गई। तो फिर मेरी बैंडी एक लो, एक लो, एक वापस। हेलो जी, भिखारी ये लो। एक बैंडी यार, मेरा खेलना कोई चोट कर लेगी उसके साथ। किसने मिल चोरी की? ओए मुझे नॉक कर दिया। और डांस में रिवाइव दे मुझे, रिवाइव दे, रिवाइव दे पहले। हाँ रिवाइव दे, चल रिवाइव दे, रिवाइव दे, रिवाइव दे। भाई कितने किलो के? तेरे सारे की क्विज ने ना लिया। मुझसे मैं ये लड़का कह रहा है क्या कह रहा है मुझे? किलर हीलिंग लाने वाला। हाँ तुम एक मैंने किल किया तो तुम चोरी कर लिया मेरा। ये भाग गया। लूट नहीं है, कहा था ना यहाँ से चीजें हम वो ले जा। राना जी M24 चाहिए? आ जाओ, तेरी साथ आओ। नहीं कहाँ इतनी आगे चले गए। Watch out! कृपया करके मेरे पास आ जाओ। नहीं इससे पहले मैं मार जाऊं। बस उतर जाओ, उतर जाओ, पीछे उतर जाओ। वो सामने Watch बंदे हैं out! मेरे घर में। उनके अपनी पंगी हुई जा रहा है। चल रही हूँ मैं। कहाँ है बंदे? बता तो रहा नहीं, बस मेरे पास स्कोप भी नहीं है। चलो वो बंदे बंदे बड़े बंदे हैं इधर तो। थैंक यू और दूसरे ये लो जी, दानिश को नॉक कर दिया मैंने।
यार तुम लोग साथ क्यों नहीं आ रहे मोइस यार? हाँ बिल्कुल तुम्हारे पीछे ही थे दानिश चल यार। चल जा मोइस, ऊपर एक ही बंदा है। ओए मोइस नॉक ना इतनी हो सी जी। बात थी। ओए दानिश मर गया, अब क्या करें? क्या है दानिश? जीत किसने यहाँ सिर्फ था मरो? एक की हो सकती है। चलो चलें। सही बात। 3x शुक्र है मुझे मिल गया। मोइस बोटे रुको। आता है, आजा। ताऊ गाड़ी में वो तेरी की आंटी फोन लेके बैठी हुई है। चलो तो ओए गाड़ी आ गई हमें मारने। ओए बुलाओ गाड़ी को। नहीं बुलाना नहीं है। मोहतरीम नीचे जाओ, क्या कर रही हो तुम? हीलिंग ना करूं, हीलिंग ही नहीं है सामने मेरी। वो बंदा है और तुम हीलिंग कर रहे हो। लेट जाओ, चलो लेट जाओ। रुको उठ उठ। चलो अच्छा जी। मैं आ रही हूँ मोइस के पास। रुको मोइस मैं तुम्हें मोइस नहीं मरवाऊंगी। रुको आ जाओ। काम बंदे ही नहीं है यहाँ पे। अच्छा ठीक है, वो नेड कौन कर रहा है? उतर के चला जा मोइस। कोई भी नहीं। यहाँ पे बैठना सबसे सेफ होता है। ओहो चलो उतरो मोइस। ओए एमो तो पूरी कर ले। चलो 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 उतर जा। रेडी हो गया। वो सामने बैठा हुआ है। कहाँ हाथ बैठा से हुआ दे। है? चलो जी। मारो मोइस, मारो दो मोइस, है, दो मारो। है। ओ भाई M4 निकाल ले पेंडू। ये तेरी का गेट था। चोर किल चोर इंसान मोइस बहुत ज्यादा किल चोर है वैसे। मोइस गाड़ी के पास एक बंदा है। तो तेरी में आगे लगी जाओ, सामने फटी हुई गाड़ी के पास ठीक बंदा है है। मैं नहीं जा रही मैं। तेरी में अन्नी ग्लास गाड़ी फाड़ दो। ओए वो भागता है, मैंने देखा है उसको, बड़ा चालाक इंसान है। पत्थर के पीछे सीधा जाओ, छुप सीधा गया। जाओ, सीधा भागो, रश करो, मोली रश करो। फेंक रहा है हम पे। मोली फेंक रहा है वो चालाक इंसान। तेरी गन पकड़ी रखना हाथ में। ठीक है पकड़ी हुई है। एक दिन नहीं होगा। मैंने ओए नेड नेड कर तो मोइस, नेड कर, नेड कर, नेड कर। नेट अन्य करो वाह, मोइस अन्य वाह। जल्दी। ओ भाई निकला यार, तेरी वो तेरी ने मार दिया। मैंने मिस जियो को ओ मार भाई, दिया। चलो दोनों बोटो ने बंदी को मार दिया। चलो टू और न्यू बंदा कहाँ है? प्लेयर्स। ओए टू ओपी प्लेयर्स आया, टू न्यू प्लेयर्स। तुम हो गए दुख, हम तो प्रो है उदी मरे हुए हो, हम देखो जिंदा है अभी तक। मोइस भी मेरी वजह से ही जिंदा है, वरना मोइस मरा होता अभी तक। मैंने टू मोइस न्यू प्लेयर्स। जिंदा है क्या अभी तक? चलो मैं कह रहा हूँ छेती बाहर आओ। बस दो तो बंदे रह गए, हम अब चिकन डिनर कराते हैं तुम्हें, रुको तो। अभी तो वो डे राइट साइड में पत्थर के पास। मोइस कहाँ है? मार्क कर मोइस, मार्क कर। ओ कितने सदके जाऊं तेरे एम पे। यार मोइस मार्क नहीं कर। मोइस मार्क कर देना, आपको मार्क कर दे, उसके पास अन्नी करना है कि आप तो मार दे। वॉच आउट। पूरी मोली पूरी मोली आएगी, कितने बेवकूफ बंदे हैं। तो भाई तेरी जैसे बंदे हैं। तो मोइस भी कट जा रहा मोदी। मोइस की दूर से क्या मोली रहेगी उससे? चलो जी। मोइस सदके जाऊं तेरे। बड़ा चालाक इंसान चुप के पीछे हो रहा है। उसको पता है अब वो सीधा मुंह पे तरी पीट देगा, क्योंकि वो मोइस के पास M24 है। मैंने उसको इतनी डैमेज दिया है बेवकूफ इंसान। पास एक बंदा आ रहा है, मोइस नहीं आ रहा। उसको पीछे से किसी तीर कर दिया। ओ नो। टीम लगी जा रही है आगे बोटो की तरह बैठ बैठ के। उसको किसी ने पीछे से किल कर दिया। वो टीम पे जून बनना है अगला। यार नहीं उसको पीछे से मार दिया मुझे। क्या करें आप? तू लेकिन वो प्रो है।
तुम लोग नूब रहे, वो बहुत प्रो प्लेयर है। दे तो क्या मार जाए। वही सामने को मुझे नजर नहीं आ रहा। Watch out! वो ऊपर, वो ऊपर तनीम के सामने Watch देखो, तनीम out! पहाड़ी पे है, खड़ा हुआ है पहाड़ी पे। ये यार बोलो जाहिद किंग खान। रमज़ान आया रोज़ा रखो जी, नेकी से